والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا صدق الله العظيم درود شریف کا نظمہ پیش کریں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم و آلہ الکرام و صحابت العظام و ابن الکریم و حزبه و بارک و سلم. بحر شریعت کتاب الحضر والاباحہ یعنی 16 حصہ, اس میں بہت ساری باتیں آپ نے کھانے پینے کے تعلق سے سماعت فرمائی. قرآن و حدیث شریف اور اقوال فقہا اور ائمہ کی روشنی میں آج ایک نیا باب شروع کیا جاتا ہے, ولیمہ اور ضیافت کا بیان. صحیح بخاری مسلم میں حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ ان پر زردی کا اثر دیکھا, یعنی خلوق کا رنگ ان کے بدن یا کپڑوں پر لگا ہوا دیکھا. حضرت عبد الرحمن بن عوف یہ مہاجر صحابی ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بڑی برکتوں کی دعا فرمائی جس کی وجہ سے بہت مالدار ہو گئے تھے, عشر مبشرہ میں ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے کپڑوں پر خلوق کے رنگ کی اس کا اثر دیکھا تو فرمائی یہ کیا ہے, یعنی یہ مرد کے بدن پر اس رنگ کو نہ ہونا چاہیے تو یہ کیوں کر لگا ہے. تو عرض کی کہ میں نے ایک عورت سے نکاح کیا ہے, اس کے بدن سے یہ زردی چھوٹ کر لگ گئی. فرمایا اللہ تعالیٰ تمہارے لیے مبارک کرے, تم ولیمہ کرو اگرچہ ایک بکری سے یا ایک ہی بکری سے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پر تاکیداً ارشاد فرمایا کہ ولیمہ سنت مبارکہ ہے. بخاری مسلم نے انس رضی اللہ عنہ سے روایت کی, کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنا حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نکاح پر ولیمہ کیا ایسا ولیمہ ازواج مطہرات میں سے کسی کا نہیں کیا. ایک بکری سے ولیمہ کیا, یعنی تمام ولیموں میں یہ بہت بڑا ولیمہ تھا کہ ایک پوری بکری کا گوشت پکا تھا. اور اپنے عموماً تو عام دعوتوں میں ایسا ہوتا ہے, لوگ ترس رہے ہیں کہ کسی کو دعوت ولیمہ مل جائے, تو خیر وہ پابندیاں ہیں اس وجہ سے, لیکن پھر بھی یہ مسائل تاکہ جب یہ پابندیاں اٹھ جائیں تو ہم ان آداب کے ساتھ وہاں پر حاضر ہوں. صحیح بخاری شریف کی دوسری روایت انہی سے کہ حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ کے زفاف کے بعد جو ولیمہ کیا تھا لوگوں کو پیٹ بھر روٹی گوشت کھلایا تھا, سبحان اللہ. صحیح بخاری میں انس رضی اللہ عنہ سے مروی کہتے ہیں خیبر سے واپسی میں خیبر و مدینہ منورہ کے مابین حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زفاف کی وجہ سے 3 راتوں تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام فرمایا. میں مسلمانوں کو ولیمے کی دعوت میں بلا لایا, ولیمے میں نہ گوشت تھا نہ روٹی تھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا, دسترخوان بچھا دیے گئے, اس پر کھجوریں اور پنیر اور گھی ڈال دیا گیا. سبحان اللہ, کتنی سادگی اور کتنی برکتیں. اور ایک اور بات میں یہ ہے کہ ان کے ولیمے میں یعنی حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ولیمے میں 7 اور کھجوریں تھیں. صحیح بخاری مسلم میں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب کسی شخص کو ولیمے کی دعوت دی جائے تو اسے آنا چاہیے جبکہ کوئی شرعی عذر نہ ہو. صحیح مسلم میں حضرت جابر رضی اللہ عنہ سے مروی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کسی کو کھانے کی دعوت دی جائے تو قبول کرنی چاہیے, پھر اگر چاہے کھائے چاہے نہ کھائے. تو مسلمان کی دل جوئی کے لیے جانا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ, صحیح بخاری مسلم میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا برا کھانا ولیمے کا کھانا ہے جس میں, کیوں؟ اس لیے کہ مالدار لوگ بلائے جاتے ہیں, وہ جو پارٹی والے ہیں تاکہ وہ انولوپ بھی بھرا ہو, اور فقراء کو چھوڑ دیے جاتے ہیں, جو غریب مسکین ان کو چھوڑ دیا جاتا ہے. اور جس نے دعوت کو ترک کی یعنی بلا سبب انکار کر دیا تو اس نے اللہ رسول کی صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی. مسلم کی ایک روایت میں یہ ہے کہ ولیمے کا کھانا برا کھانا ہے کہ جو اس میں آتا ہے اسے منع کرتا ہے, اور اس کو بلایا جاتا ہے جو انکار کرتا ہے, اور جس نے دعوت قبول نہیں کی اس نے اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی.
अबू दाऊद ने हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रदी अल्लाह तआला अन्हुमा से रिवायत की कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसको दावत दी गई और उसने कबूल न की बिला वजह शरी, उसने अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी की, और जो बग़ैर बुलाए गया वो चोर होकर घुसा और गारत गरी करके निकला, जिसको इंग्लिश में गेट क्रशिंग कहते हैं। तिर्मिज़ी ने हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसऊद रदी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत की कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शादियों में पहले दिन का खाना हक है यानी साबित है, उसे करना ही चाहिए, और दूसरे दिन का खाना सुन्नत है, और तीसरे दिन का खाना सुमा है यानी सुनाने और शोहरत के लिए है। जो सुनाने के लिए शोहरत के लिए काम करेगा अल्लाह ताला उसको सुनाएगा यानी उसकी सज़ा देगा। और हमारे यहाँ जो उमूमन हम किसी की नीयत पर तो फैसला नहीं कर सकते हैं, लेकिन ख़ुद उस शख्स को गौर करना चाहिए कि ये क्यों पाँच पाँच दिन या सात सात दिन दावतें करता फिरता है, और जब दीन के लिए ख़र्च करने की बात आती है तो उसके पास पाँच पाउंड भी नहीं होते हैं। तो ख़ुद उस शख्स को अपनी नीयत पर गौर व फिक्र करना चाहिए। अल्लाह हमें सही समझ अता फरमाए। अबू दाऊद ने इकरिमा रदी अल्लाह तआला से रिवायत की कि ऐसे दो शख्स जो मुकाबला और फ़ख्र और तफाखुर के तौर पर दावत करें, मैंने इतने लोगों को बुलाया तो मैं डबल ज़्यादा लोगों को बुलाऊँगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके या खाने से मना फरमाया, जो लोग तफाखुर के तौर पर मुकाबले के तौर पर ऐसा करें। इमाम अहमद व अबू दाऊद ने एक सहाबी से रिवायत की कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब दो शख्स दावत देने बयक वक्त आए तो जिसका दरवाज़ा तुम्हारे दरवाजे से करीब हो यानी जो तुम्हारे ज़्यादा करीब रहता हो उसकी दावत कबूल करो, और अगर एक पहले आया तो जो पहले आया उसकी कबूल करो। सही बुखारी मुस्लिम में अबू मसऊद अंसारी रदियल्लाहु अन्हु से मरवी के एक अंसारी जिनकी कुनियत अबू शुएब थी, उन्होंने अपने ग़ुलाम से कहा कि इतना खाना पकाओ जो पांच शख्सों के लिए किफ़ायत करे, मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की माँ चार असहाब के दावत करूँगा। थोड़ा सा खाना तैयार किया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाने आए, एक शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हो लिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू शुएब हमारे साथ ये शख्स भी चला आया, अगर तुम चाहो तो इसे इजाज़त दो और चाहो तो ना इजाज़त दो। उन्होंने अर्ज़ की, मैंने इनको भी इजाज़त मरहमत फरमाई, यानी अगर किसी की दावत हो और उसके साथ कोई दूसरा शख्स बग़ैर बुलाए चला आए तो जाहिर कर दे कि मैं नहीं लाया हूँ, और साहिब खाना को इख्तियार है उसे खाने की इजाज़त दे या ना दे, क्योंकि जाहिर ना करेगा तो साहिब खाना को हो सकता है नागवार गुजरे कि अपने साथ दूसरों को भी क्यों लाया है। बयाकीन शुअबुल ईमान में हज़रत इमरान इब्न हुसैन रदी अल्लाह तआला से रिवायत की कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फासिकों की दावत कबूल करने से मना फरमाया। सही बुखारी मुस्लिम में अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला से मरवी के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, जो शख्स अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और क़ियामत पर ईमान रखता है वह मेहमान का इकराम करे, और जो शख्स अल्लाह और क़ियामत पर ईमान रखता है वह अपने पड़ोसी को ईज़ा न दे, और जो शख्स अल्लाह और क़ियामत पर ईमान रखता है वो भली बात बोले या फिर चुप रहे। और एक रिवायत में यह है कि जो शख्स अल्लाह और क़ियामत पर ईमान रखता है वो सिले रहमी करे, रिश्तेदारों के साथ अच्छा सलूक करे। सही बुखारी मुस्लिम में अबू शुरैह काबी रदी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और क़ियामत के दिन पर ईमान रखता है वो मेहमान का इकराम करे, एक दिन रात उसका जायज़ा है यानी एक दिन उसकी पूरी खातिरदारी करे, अपने मकदूर भर उसके लिए तकल्लुफ़ का खाना तैयार कराए, और ज़ियाफ़त तीन दिन है यानी एक दिन जो कुछ आपसे मैसर हो सके माँ हज़र हो वो पेश करे, और तीन दिन के बाद सदका है, और मेहमान के लिए जायज़ नहीं कि उसकी याद ठहरा रहे कि उसे हरज में डाल दे, बेचारे घर वालों को परेशान कर दे। तिर्मिज़ी अबुल अहवस, मगर ये कि अगर घर वाले इजाज़त दे तो फिर उसमें कोई हरज नहीं है। तिर्मिज़ी अबुल अहवस जुशमी रदियल्लाहु अन्हु से वो अपने वालिद से रिवायत करते हैं, कहते हैं मैंने अर्ज़ की या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमाइए कि मैं एक शख्स के यहाँ गया, उसने मेरी मेहमानी नहीं की, मेहमान नवाजी नहीं की, अब वो मेरे यहाँ आए तो उसकी मेहमानी करूँ या बदला दूँ? इरशाद फरमाए बल्कि तुम उसकी मेहमानी करो, अगर उसने तुम्हें नहीं खिलाया सिर्फ एक पानी का घोट पिलाया तो तुम उसको खाना खिलाओ, इंशाल्लाह अल्लाह ताला तुम्हें जन्नती नियामत अता फरमाएगा।
इब्ने माजा ने हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत की कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सुन्नत यह है कि मेहमान को दरवाजे तक रुख्सत करने जाए। ये सुन्नत मुबारका है। कुछ मसाइल, एक दो मसाइल बयान किए जाते हैं, फिर इंशाल्लाह बाकी मसाइल अगले दर्स में। दावत वलीमा सुन्नत है। वलीमा यह है कि शब ज़ुफ़ाफ़ की सुबह को अपने दोस्त अहबाब अज़ीज़ो अकारिब और महल्ले के लोगों की हस्ब इस्तेआत ज़ियाफ़त करें, यानी वो मर्द की बात हो रही है, और उसके लिए जानवर ज़बह करना और खाना तैयार कराना जायज़ है, और जो लोग बुलाए जाएँ उनको जाना चाहिए कि उनका जाना उसके लिए खुशी का बायस होगा, मसरत का बायस होगा। वलीमे में जिस शख्स को बुलाया जाए उसको जाना सुन्नत है या वाजिब, उलमा के दोनों कौल हैं। बज़ाहिर ये मालूम होता है कि ये इजाबत यानी दावत कबूल करना ये सुन्नत मुअक्कदा है। वलीमे के सिवा दूसरी दावतों में भी जाना अफजल है, और ये शख्स अगर रोज़ेदार न हो तो खाना अफजल है कि अपने मुस्लिम भाई की खुशी में शिरकत और उसका दिल खुश करना है, और रोज़ेदार हो जब भी जाए और साहिब खाना के लिए दुआ करे। और वलीमे के सिवा दूसरी दावतों का भी यही हुक्म है कि रोज़ेदार न हो तो खाए वरना उसके लिए दुआ करे। दावत वलीमा का ये हुक्म जो बयान किया गया है ये उस वक्त है कि दावत करने वालों का मकसूद सुन्नत मुबारक अदा करना हो, इनकी नीयत ये हो कि हम सुन्नत मुबारक अदा कर रहे हैं। यानी अक्सर लोगों को पता ही नहीं कि दावत वलीमा सुन्नत है, ये तो सिर्फ कार्ड पे लिख देते हैं, अब तो कार्ड भी नहीं मिलते हैं। आपको मिलते हैं? वो बंद हो गए हैं सारे। तो वलीमा सिर्फ लिख देते हैं लेकिन उनको पता ही नहीं कि वलीमा क्या चीज़ है, इसकी है इसके इसका पस मंज़र क्या है, ये कितनी बड़ी सुन्नत मुबारक है। तो अगर ऐसे लोग अच्छी नीयत के साथ कर रहे हैं दावत तो ये जाना ये हुक्म सुन्नत मुअक्कदा का हुक्म होगा, और अगर मकसूद तफाखुर हो सारे लोगों को बुलाएंगे ताकि हमारा नाम हो या कि मेरी वाह वाह की होगी, जैसा कि इस ज़माने में अक्सर यही देखा जाता है, तो ऐसी दावतों में न शरीक होना बेहतर है, खुसूसन अहले इल्म को ऐसी जगह न जाना चाहिए। अल्लाह ताला हमें शरी मसाइल को समझने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए।